देखना चाहिए ना कि वहाँ एलपीजी कितना सस्ता है और यहाँ पेट्रोल कितना महंगा। 12 साड़ी ओढ़ने बिछाने के दाल चावल पूरा चला सर। एनआयटी के अंडर में आता है. एक थेंब पाणी नाही येत. नुकसान झालेली पराठी आहे. मी कुण्या प्रकारे जगावं हाच माझा मोठा प्रश्न आहे. देश का जो मेन प्रॉब्लम है ये कास्ट है. प्राइवेट में भी रिजर्वेशन होना चाहिए. आहे इसके लिए हमें को सड़क पर आना पड़े. प्रशासन इसके ऊपर कोई ख्याल देते नहीं है. आवाज आपकी। नमस्कार, मैं हूं प्रेमलता मौर्य। स्वागत है आवाज आपकी में। इस समय हम चेंबूर के घाटला विलेज में हैं, जहां पर हर पार्टी जो है यहां पर अपना मत रखने को आई है। जिस तरीके से अगर यहां के लोगों की अगर हम बात करें तो क्या आखिरकार यहां चेंबूर में जो यहां का घाटला ग्राउंड है, अगर वहां पर हम मौजूद हैं, क्या यहां के जो लोग हैं उनका डेवलपमेंट हुआ है? जिस तरीके से लगातार नगर सेवक द्वारा कहा जाता है, वादे किए जाते हैं, क्या वाकई में वो वादे पूरे किए गए हैं? जिस तरीके से प्रकाश जी, मेरा आपसे एक बार अनुरोध है, यहाँ पर कैमरा घुमाएं और जिस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पर शिवसेना की अगर हम बात करें तो वो भी मौजूद है। जिस तरीके से एनसीपी की पार्टी जो है उनके भी कार्यकर्ता हमारे साथ में है, मनसे से लेके कांग्रेस तक सभी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। यहाँ के नगर सेवक की अगर हम बात करें तो वो अनिल पाटनकर जी हैं। उनका मत रखने के लिए वहाँ से उनकी पार्टी के कई कार्यकर्ता, शाखा प्रमुख, उप प्रमुख सभी हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे जानेंगे कि वाकई जिस तरीके से उन्होंने यहाँ के लोगों के डेवलपमेंट की बात की थी, क्या आखिरकार उनका डेवलपमेंट हुआ है। जिस तरीके से हम आपसे शुरुआत करेंगे, क्या जिस तरीके से यहाँ पे लोगों की समस्याएं जो बनी हुई थी, क्या आज तक उसी तरीके से है या उसमें कुछ ना कुछ निवारण हुआ है लोगों का? 5 साल में कुछ काम नहीं हुआ है। अभी इलेक्शन को सिर्फ 1.5-2 महीना बाकी है, सब नारल फोड़ रहे हैं, गटर का, रोड का और फेसबुक पर डाल रहे हैं। काम कुछ नहीं 5 साल में। और पब्लिक वोटिंग क्यों देते हैं कि 5 साल में अपना नगर सेवक ने काम करना मांगता है। अभी मैं आपको एक चीज़ दिखाता है। 22 साल का एक आदमी है, छोकरा, वो डेंगू से मर गया है। नाला सफाई होता नहीं बरो, देखो ये लेटर भी दिया मैं। 22 साल का छोकरा गुजर गया है, नाला सफाई नहीं होता है। मलेरिया के लोग दूर वाले आते हैं, थोड़ा बहुत करते और जाते। लेकिन जो अभी नगर सेवक को क्यों आदमी चुन के देते कि 5 साल में कुछ करना मांगता है। 5 साल का 1.5 महीना बाकी है, 2 महीने इलेक्शन। अभी नारल फोड़ रहे, गटर का, रोड का, शौचालय का। अभी तो एक औरत गिर गई शौचालय से, अंदर गिर गए डायरेक्ट। वो अपना पुडारी में न्यूज़ आता है, पुडारी में। उसके बाद बीएमसी आता है। 5 साल में क्या करते हैं लोग, आना मांगते हैं ना। ऐसा कंडीशन रहेगा तो कैसा पब्लिक रहेगा। बिल्कुल। और भी हैं, शिवसेना के कई लोग हमारे साथ मौजूद हैं। यहाँ पे उप प्रमुख, शाखा प्रमुख सभी लोग हमारे साथ मौजूद हैं। आपसे शुरुआत करेंगे। जिस तरीके से उन्होंने कहा 5 सालों में अब तक किसी तरीके का काम उन्होंने करा, जिस तरीके से उन्होंने कई डॉक्यूमेंट्स दिखाए हैं, क्या कहेंगे आप? अनिल पाटनकर जो नगर सेवक है, वो पोटनिवडणूक यानी कि कांग्रेस में से अभी उन्होंने अभी 1.5 महीना ज़्यादा हो गया वो शिवसेना पक्ष में आए हुए हैं। और वो जोरदार काम चालू है उनका। और उनके ये सब खिलाफ बोल रहे हैं। अभी कैसा इलेक्शन आ रहा है ना, तो ये सब उल्टी साजिश है। सब काम चालू है, अच्छी तरह से है और सब लोग अच्छी तरह से हमको प्रतिसाद दे रहे हैं। जी बिल्कुल, क्या कहना चाहते हैं आप, क्या कहेंगे? बताता हूँ। अभी हमारे भाई साहब ने कहा कि एक महिला बाथरूम में गिरी है, उनको पूछिए, वहाँ पे SRA प्रोजेक्ट चल रहा है। एनेक्चर 2 आपके हिसाब से आपको पता होगा, एनेक्चर 2 के बाद आमदार खासदार नगर सेवक का फंड नहीं होता। ये रिपोर्ट वार्ड ऑफिसर का है, उनको पता नहीं होगा, मेरे से सीनियर है वो। सुको थांबा मी बोलतोय ना, मी बोलतोय। दूसरी बात, 5 बार यहाँ पे शिवसेना का नगर सेवक है। अगर शिवसेना ने यहाँ घाटला विलेज में अगर काम नहीं किया होता तो आज तक इधर नगर सेवक शिवसेना का नहीं होता। गली गली में ये देखो, ये हमारा रिपोर्ट 1 साल का, ये पूरा रिपोर्ट हमने तैयार किया है। हम बोलते नहीं, करते हैं। और ये जो बोलते हैं वो करते नहीं है। ये हमारा 1 साल का रिपोर्ट है, 1 साल का, ज़्यादा नहीं। ये 1 साल का जितना हमने काम किया है ना, 1 साल का रिपोर्ट है। और 5 बार हमारा शिवसेना का यहाँ पे नगर से हो गया। इनका काम है, विरोधक है, बोलेंगे। क्या कहेंगे? उनका कहना है कि 5 साल से लगातार यहाँ पे शिवसेना के नगर से जो बात कर रहे हैं, वरिष्ठों का यदि आए कभी, अभी का बात है। नगर सेवक को चुन के कितना साल हो गया? 4 साल है। तो मेरा बोलने का मतलब 10 साल में मार्च में फंडिंग आता है, तो मार्च में क्या कर रहे थे? वो टाइम तो करना मांगता है। वरिष्ठों का यदि कभी हुआ, एक 6-7 महीना पहले, 1 साल का बात है, 3K का लाइट और पानी, उसको कोई रोक नहीं सकता है। वो SR रहते या मुख्यमंत्री रहते। लेकिन बोलने का मतलब यही है कि वरिष्ठों का यदि कभी आया, उनको कंफर्म करना पहला मांगता है कि नगर से कभी चुन के आए, 2012 में आए। तो 12 अभी कौन सा साल है? 16।
तो 5 साल में क्या कर रहे थे? परिष्ठों का राह देख रहे थे क्या नगर सेवक? मैं आपको घुमा बिल्कुल, और भी कई लोग हैं, हम उनसे जानेंगे। आपसे जानने की कोशिश है मेरी कि जिस तरीके से यहाँ पे हम कहें, अगर पार्टियों के तो आरोप और प्रति आरोप तो चलते रहेंगे, लेकिन क्या वाकई में आपके इलाके में खास करके महिलाओं की अगर हम समस्याओं की बात करें तो क्या है? त्यांचा सगळ्यात जास्त मोठा प्रॉब्लेम आहे की टॉयलेटचा. दर त्याच्यासाठी महिला आमच्याकडे तक्रार घेऊन खास येतात की आम्हाला शौचालयाचा खूप प्रॉब्लेम आहे. इथे दरवाजे तुटलेले आहेत, त्याच्यानंतर आम्हाला इतकी घाण आहे की त्याच्याने लोक आजारी पडत आहेत. आमच्याकडे दर रविवारी प्रत्येक संडेला आम्ही प्रत्येक सार्वजनिक शौचालय स्वच्छ करतो, महिला आणि पुरुषांची टीम मिळून. अगदी त्यांच्या सुरक्षेची काळजी घेऊन की बाबा खरोखरच त्यांना त्रास आहे. अगदी शौचालय गच्च तुंबलेले असतात, खूप घाणेरडे असतात, तिथे महिला जाऊ सुद्धा शकत नाही. पण ते काम आम्ही दर संडेला करतो, पूर्ण टीम मिळून करतो आम्ही मनसेची. जी, अगर नगर सेवक की बात करें तो क्या वो समय समय पे आप लोगों के इलाके में आते हैं? हमारे इधर तो अभी नहीं वो आए, लेकिन इतर बात कर नहीं बता सकते. जी बिल्कुल, और भी लोग हैं, हम उनसे जानेंगे. जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी से हैं, हेमंत जी आपसे हम जानने की कोशिश करेंगे. जिस तरीके से इन्होंने कहा कि हम काम कर रहे हैं, एनसीपी बोल रही है वो काम नहीं कर रहे हैं, क्या कहेंगे आप? इलाके में होना क्या चाहिए? नहीं, इलाके में जो विकास होना चाहिए, जैसा ये स्लम एरिया ज़्यादा है तो यहाँ पे गटर वाटर और ये संडास की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, आप खुद चल के जाके देखेंगे तो आपको दिखेगा 3-3 महीने हो गए एक संडास तोड़ा हुआ, उसके नारियल तोड़ के अभी तक वहाँ कुछ नहीं हुआ, खाली उसका मलबा ही निकल रहा है. तो 3 महीने हो गए. अभी देखो नारियल की तो इनके पास फैक्ट्री है, ये गोनी गोनी भर के नारियल लाते. ये गली में नारियल तोड़ा, अभी 1 महीना जो अभी तो 8-10 दिन बचे हैं, ये खाली नारियल तोड़ने का काम कर रहे हैं. जो विकास जो संडास के काम भी इन्होंने किए थे, आपको ये बता दूं कि ये जो नगर सेवक है ये पहले कांग्रेस पार्टी से चुन के आए थे. लोगों ने इनके ऊपर विश्वास डाल के इनको कांग्रेस पार्टी से जिताया था. उस वक्त हमारे यहाँ खासदार एकनाथराव गायकवाड़ थे, हमारे आमदार माजी मंत्री चंद्रकांत हंडोरे साहब थे. तो इनका फंड, बहुत सारा इनका फंड इस घाटला विलेज में, इस इलाके में पूरी तरह से उन्होंने बहुत 2-2 करोड़ का फंड दिया है. शायद हंडोरे साहब का 1 करोड़ का फंड, इतना सब फंड यहाँ पे यूज़ किया गया है. तो इसका फ़ायदा लेके जो डेवलपमेंट हुआ वो कांग्रेस ने कराया. इसके बाद ये नगर सेवक शिवसेना में चले गए. अब ये जब शिवसेना में चले गए तो 1 साल में आप देखो, यहाँ एक कलवड़ का अभी आप यही रास्ते से आए और उसको कम से कम 2.5 महीना हो गया, एक कलवड़ का काम चालू है. इन्होंने खारदेव नगर में भी कुछ कलवड़ बनाए थे. उस कलवड़ का 6 महीने के अंदर उसका पूरा अंदर की रेती कड़ी जो भी है सब बाहर आ गई, सलिया बाहर आ गए थे. तो इस तरीके का काम हो रहा है, जो काम होना चाहिए वो हो नहीं रहा है. जी बिल्कुल, आप क्या कहेंगे? जिस तरीके से आप समाज सेवक के तौर पे यहाँ पर लोगों के बीच में रहते हैं, उनकी समस्याओं को सुनते हैं, तो किस तरीके से आप अपने स्तर पे उस काम को अंजाम तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं? महानगर पालिका की जो मुख्यतः समस्या रहती है, नाला सफाई, वाटर, लाइट, इधर की सबसे बड़ी जो समस्या है जो टॉयलेट की है. अगर आप देखने के लिए जाएगा, शिवाजी जो शिव मंदिर है उसके बाजू में एक टॉयलेट है. इतना गंदा रहता है वो टॉयलेट. सब जन ने, मैं भी खुद बहुत सारे लोगों को लेके कई साल पहले सब टॉयलेट साफ़ करता था और इधर खुद हमारे लोगों को लेके धुआं मारता था. ये क्यों करना पड़ता था? क्योंकि जो नगर सेवक है वो सक्षम नहीं है ये सब करने के लिए. हमने इधर स्वच्छता मुहिम लगाई थी कि लोगों को जागरूकता किया. नगर सेवक जो काम करते हैं, एक शौचालय का काम किया है उन्होंने. ऐसा काम किया है कि लोगों के घर में जो मोरी रहते हैं, मोरी का जो आउटलेट है वो डायरेक्ट शौचालय के जो जाता है उसमें, तो लोगों के घर में उसका स्मेल आता है. आज घाटला में से कम 20 लोग ना मलेरिया डेंगू से मरे. क्यों मरे? क्योंकि स्वच्छता बराबर ठीक से नहीं होती. ऐसे बोल बच्चन करने के लिए तो कुछ भी बोल सकते हैं हम. बोलने के लिए तो कुछ भी बोल सकते हैं. आपसे जानेंगे जिस तरीके से यहाँ के डेवलपमेंट की, अगर हम घाटला विलेज की अगर बात करें, कितना डेवलपमेंट अब तक हुआ है इस इलाके का? डेवलपमेंट जो हुआ था, डेवलपमेंट की आप बात करेंगे तो मैं इतना ही कहूँगा कि इसके पहले इधर का MLA हंडोरे साहब था, MP इधर का खासदार एकनाथ गायकवाड़ साहब था. उन्हें करोड़ों रुपए का फंड इस घाटला के डेवलपमेंट के लिए दिया है. जो आप मैदान में खड़े हुए, इसके लिए 50 लाख रुपए का फंड हंडोरे साहब ने दिया था. इसका स्ट्रीट लाइट हो, अंदर का जो डेवलपमेंट पूरा करने का काम हंडोरे साहब ने 50 लाख रुपए का इनको फंड दिया था इस डेवलपमेंट के लिए, इस मैदान के लिए. इसके बाद में इस घाटला गांव की एक ही मंडई है जो किसान मंडई है,
वो किसाई मंडई भी खास कांग्रेस के खासदार एकनाथ गायकवाड़ साहब के उन्होंने फंड लगा के इसको डेवलपमेंट की है। इधर बाजू में इतना बड़ा तालाब है जो गणपति के सब जो मूर्तियाँ यहाँ पे विसर्जन हो जाती है, उसको भी 50 लाख का फंड कांग्रेस के एमएलए यूसुफ अबरानी जी ने दिया था, गुरुदास कामत साहब ने दिया था। ये सारी जो डेवलपमेंट है जो कांग्रेस की वजह से हो रही है इधर पे। अभी शिवसेना के जो लोग नया जीत के आए उनका जितना काम होना चाहिए उस तरह से काम नजर नहीं आता है। लेकिन वो भी कांग्रेस पार्टी से ही शिवसेना में शामिल हुए हैं। पटनकर जी अभी मैं वही बात का, इसके पहले जो था वो कांग्रेस का यहाँ का एमपी था, या हंडोरे साहब जी थे, एकनाथ गायकवाड़ था, उनका फंड यहाँ पे जो भारी मरब से यहाँ लगाया हुआ था। आप यहाँ के घाटला के एक नगर में देखोगे जो शिव मंदिर से लेके पूरा जिसने बताया हर नगर में टॉयलेट जो है सब हंडोरे साहब और एकनाथ गायकवाड़ ने तोड़ के नया बनाया है। कम से कम 15 से 20 टॉयलेट्स पूरे घाटला में रहेंगे जो कांग्रेस का फंड है जो तोड़ के उन्होंने बनाया है। अभी का ये सब 2 साल में कुछ डेवलपमेंट नहीं हुआ है, कुछ विकास नहीं हुआ है। जैसे हमारे मित्र दीपक सावंत ने बताया कि यहाँ से 2-4 लोग यहाँ पे मर गए जिसका अभी डेंगू इसके मलेरिया में, उसकी उपाय योजना कुछ नहीं हुई। महानगर पालिका के पीछे लग के जो उपाय योजना होनी चाहिए थी यहाँ के नगर सेवक ने उसने कुछ नहीं किया। जी बिल्कुल, कई लोगों की अगर हम बात करें तो यहाँ पर डेथ जो है डेंगू मलेरिया जैसी अगर बीमारियों की वजह से हो गई। जिस तरीके से अगर हम बीएमसी की बात करें, उन्होंने लगातार ये दावा किया था कि हर इलाके में जो है दवाई की छिड़काव की जाए ताकि डेंगू मलेरिया और चिकनगुनिया जैसी बीमारियों के चपेट में लोग ना आए। रुकते हैं यहाँ छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद फौरन हाजिर होंगे। नगर सेवक का सबसे इम्पोर्टेंट बात काम क्या रहता है कि वो चीज़ को पारदर्शिता हो, जिसको काम दे। जो सलिया और सीमेंट की जहाँ तक उन्होंने बात की, सुनो मेरी बात, सुनिया सलिया की बात तक बात की, नगर सेवक करते हुए नगर सेवक का करते हुए चीज को फॉलो करो। आवाज आपकी। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। हमारे साथ हमारी संवाददाता रश्मि मौजूद है। हम उनसे जानेंगे जब वो इस इलाके में जब सर्वे करने आई तो आखिरकार उन्होंने किन किन समस्याओं को देखा, वो किन किन चीज़ों से जूझी। यहाँ पर क्या महिलाओं को जिस तरीके से शौचालय की समस्या हो रही है वो पहले से ही बनी हुई है, आपसे जानेंगे। जब आप इस इलाके में आई तो सबसे बड़ा अगर यहाँ पे समस्या देखा महिलाओं को लेकर तो शौचालय की समस्या बनी हुई है, तो क्या क्या आपने देखा इस इलाके में सर्वे के दौरान? जी बिल्कुल प्रेमलता, यहाँ पे जो है सबसे बड़ी समस्या जो है महिलाओं की है। यहाँ पे जो शौचालय हैं वो काफ़ी गंदे हैं। यहाँ पे जो है शौचालय साफ़ नहीं किए जाते हैं, नाले साफ़ नहीं किए जाते हैं, जिसकी वजह से महिलाओं को बड़ी तकलीफ़ हो रही है। बिल्कुल, हमारे साथ हैं शिवसेना से, हम जानेंगे सर। जिस तरीके से उन्होंने कहा, आपके जो नगर सेवक हैं जो इस इलाके के, वो पहले कांग्रेस में थे, उन्होंने कहा कि कांग्रेस के दौरान जो है डेवलपमेंट सारे इस इलाके में हुआ, उसके बाद वो शिवसेना में आ गए, तो क्या कहेंगे? मैडम देखो, विरोधी पक्ष नेता होते हैं ना, विरोध लोग होते हैं ना, वो विरोध करना उनका काम ही होता है। बात ऐसी है कि कांग्रेस में होते तभी भी अनिल पाटनकर साहब जी थे, आज शिवसेना में तो वो भी पाटनकर साहब ही है। वो टाइम पे भी काम हो रहा है, अभी भी काम हो रहा है। काम आदमी करता है, कोई पार्टी नहीं करती है। और जहाँ तक बात यह है कि एमपी एमएलए, ये आदमी जहाँ पे जो नगर सेवक है वो क्या काम करता है, वो क्या चाहता है, वो क्या डिमांड करता है, उसके ऊपर काम होता है और उसके हिसाब से फंड आता है। रही बात शौचालय की, यहाँ पे ये जो 147 ये जो वार्ड है ना मैडम, यहाँ पे पूरा स्लम एरिया है, पूरा स्लम है। कंपेयर टू आप बाजू का देख लीजिए 146, वहाँ पे स्लम एरिया है ही नहीं है। तो आज आपका जो म्यूनसिपाल्टी का ई टेंडरिंग सिस्टम होता है, ई टेंडरिंग सिस्टम में क्या होता है कि जब तक हम लोग काम दे, नगर सेवक का काम क्या होता है, यहाँ पे काम है, वहाँ पे काम है, ये बताना काम है, लेकिन पास करना ये कहाँ किसका काम है? जो वार्ड ऑफिसर है उनका रहता है। अच्छा, ई टेंडरिंग के बाद वो काम होता है, नगर सेवक का काम क्या रहता है कि वो काम सैंक्शन करा के लेना है, ना कि वो सीमेंट उसमें कितना डालना है, रेती कितना डाला है, सलिया, वो तो विजिलेंस डिपार्टमेंट है, वो विजिलेंस डिपार्टमेंट उसकी तहकीकात करेंगे। अगर वो ब्लैक लिस्टर है, वो कॉन्ट्रैक्टर, तो उसको ब्लैक लिस्टिंग में डालेंगे मैडम। लेकिन विरोधी नेता बोलते कि वहाँ पे सलिया निकल रहा है, सीमेंट, वो काम नगर सेवक है। हाँ, जहाँ तक कि वहाँ पे सुपरविजन देख रख वो करते हैं। रही बात ये जो शौचालय की बात कर रहे हैं मैडम, महिला हो या पुरुष हो एक समान जैसे है। महिला का शौचालय का तकलीफ खराब है, हालांकि मैं बोलता हूँ जेंट्स का तकलीफ का खराब है। ये जो शौचालय के वहाँ पे यहाँ पे कोई जो ड्रिंक करते हैं वो क्या करते हैं, बॉटल उसमें डालते हैं और बॉटल डालने की वजह से वो पूरा पैक हो जाता है, तो वो पूरा शौचालय खराब हो जाता है। अभी रही बात हमारे फ्रेंड जो है कांग्रेस के या एनसीपी के, उन्होंने क्या बोला कि हम लोग साफ करते हैं। मैडम वो सिर्फ उनका एरिया का साफ करते हैं, एक का दूसरा। यहाँ पे आज 100-150 संडास है, 100-150 का रिकॉर्ड मंगा लीजिए, कहाँ किधर साफ हो रहा है, कुछ नहीं साफ हो रहा है। देखो ये जो काम है हम लोग म्यूनसिपाल्टी में कंप्लेंट देते हैं और काम करा के लेते हैं मैडम। और जहाँ तक बात शिवसेना की और कांग्रेस की, आज आप रिकॉर्ड देख लीजिए, जब हमारे पाटनकर साहब 5 साल से आज तक का जो उन्होंने काम किया है
वो देख लीजिए और उसके 15-20 साल का रिकॉर्ड देख लीजिए, आपको सामने सामने समझ में आ जाएगा। बिल्कुल जिस तरीके से आपने कहा कि आप लोग अपने स्तर पे उतर कर जो है शौचालय वगैरह की साफ सफाई करते हैं, उनका कहना है खाली इक्का दुक्की जगह पे आप लोग दिखाई देते हैं, बाकी का क्या होगा? क्या है मालूम है क्या, मैं पहले आवाज़ चैनल का शुक्रिया करता हूँ कि इन्होंने सब लोगों की समस्या के लिए सब पार्टी को इकट्ठा किया। ये एक एका दुकाई क्यों ना हो, ये अभी मेरे कुछ दोस्त लोग भी हैं जो खुद दूसरे पार्टी से जुड़े, लेकिन वो भी वो करते। क्यों ऐसा करते? क्योंकि म्हाडा का शौचालय, ये बीएमसी का शौचालय, ऐसा करके शौचालय बराबर तरीके से साफ नहीं होता है। इतने साल से शिवसेना का सरकार है, तो एक शताब्दी हॉस्पिटल एक ही हॉस्पिटल है, जो हॉस्पिटल अभी तक सुपर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल होना चाहिए था, जिसके लिए मैं लड़ाई कर रहा हूँ। मैंने इससे पहले एक लड़ाई की थी स्विमिंग पूल के लिए, जिसके पूरे डॉक्यूमेंट मेरे पास है, शताब्दी के भी पूरे डॉक्यूमेंट है। बिल्कुल, क्या कहेंगे आप? जिस तरीके से इन्होंने कहा कि वो लड़ रहे हैं, तो आप लोग मिलकर नहीं लड़ रहे हैं यहाँ पर लोगों के लिए? मैडम आप देख लीजिए कि स्विमिंग पूल की जो बात की है ना, वो अभी काम चल रहा है, पेपर वर्क है। हमारा फॉलोअप लेना काम है मैडम, हमारा काम क्या है कि फॉलोअप लेना है, काम करना हमारा नहीं है। और रही बात इनकी कि शताब्दी हॉस्पिटल सुपर स्पेशलिटी होना चाहिए, लेकिन उसका फंड का रिक्वायरमेंट होता है, फंड का। अगर फंड का रिक्वायरमेंट नहीं कंप्लीट होता है तो वो नहीं होता है। बिल्कुल, क्या कहेंगे आप? 30 महीने का जो हमको जो दिया है, वो हम लोग काम चालू है, काम हो रहा है। जो मलेरिया का पेशेंट था, एक भी पेशेंट हम लोग साइन भेजा नहीं, इधर ही सबको खाट बाहर ऐसा सुला के उसको सुला दिया। जी बिल्कुल, इन्होंने कहा है कि किसी को इन्होंने सायन अस्पताल या यहाँ वहाँ नहीं भेजा, यहाँ पर ही उन्होंने सारे दवा दारू जो भी उन्हें चाहिए थी यहाँ पे उपलब्ध करा के दी है। उन लोग की गलत बात है। पहली बात इन्होंने जो की अपने शिवसेना के बंधु जी ने, सबसे बड़ी बात की उन्होंने की ई टेंडरिंग की बात होती है, लेकिन नगर सेवक का सबसे इंपॉर्टेंट बात काम क्या रहता है कि वो चीज़ को पारदर्शिता हो, जिसको काम दे। जो सलिया और सीमेंट की जहाँ तक उन्होंने बात की, सुनो मेरी बात, सुनिया से लेकर वहाँ तक बात की, नगर सेवक का कर्तव्य, नगर सेवक का कर्तव्य चीज़ को फॉलो करो, नगर सेवक का कर्तव्य के फॉलो करो कि वो चीज़ काम अच्छे हो। जो संडास साफ नहीं हो रही है, ये बात कर रहे हैं एनसीपी, राष्ट्रवादी कांग्रेस, मन से अभी ये मुहिम कम से कम सब संडास 153 की पूरी संडास साफ करने की टोटल हम लोग पक्ष ने खुद की जेब के खर्चे से साफ करने की, महिला और पुरुष लेके पूरे साफ कर रहे हैं। एक दिन की बात नहीं है, और हम लोग कर रहे हैं अभी। मतलब अभी सेना जो सरकार में रह के वो चीज कर नहीं पा रही। बिल्कुल, हम सबके पास आएंगे, सबकी बात सुनेंगे, थोड़ा सा समय दीजिए। जिस तरीके से अगर यहाँ पर अगर हम बात करें तो और भी लोग हैं, क्या कहेंगे, क्या कहना चाहते हैं? आता है ई टेंडर आणि वार्ड ऑफिसर अंकुश ठेवायचा अधिकार कोणला आहे? नगरसेवकाला का जनतेला आहे? हे पहिले त्यांना क्लिअर विचारा। आणि दारूच्या बाटल्या काय लेडीज पण दारू पितात काय, असं म्हणणं मत आहे का? ते काय बोलले की दारूच्या बाटल्या असतात संडासामध्ये, यांचं मत काय? लेडीज यांचं म्हणणं की संडासामध्ये दारूच्या बाटल्या असतात, लेडीज दारू पितात काय घाटल्यातल्या, हे मुद्दा हे चुकीचं आहे, ही चुकीचं आहे। बिल्कुल, जिस तरीके से आप देख सकते हैं कि संडास में आपने कहा कि बॉटल डालते हैं, उनका कहना है कि क्या वाकई में महिलाएं भी जो है इस तरीके की चीजें कर रही हैं? क्या कहना चाहती हैं आप? मी काय बोलते, ही लोक बोलतात संडासात बॉटल असतात म्हणजे नसतात लेडीजच्या, पण लेडीजच्या 2च्या नंतर सगळे हे बाहेरची मुलं कोण येतात काय, ती दारू पिऊन संडासमध्ये बॉटल वगैरे टाकतात, त्याच्यामुळे संडास तुंबतो। ते तर नगरसेवक काय करू शकतो? नगरसेवकला माहिती असतं का आमच्या इथे तसं चालतं? आणि स्वच्छता ही सारखी नेहमी स्वच्छता असते, आठवड्यातून 2 वेळा त्या इथे आहेत, त्या आठवड्यातून 2 वेळा स्वच्छता करतात। ताडवे वहिनी आहे तिथे, गटार परत ते संडास हे सगळं स्वच्छ करतात। बिल्कुल, क्या कहेंगे आप? मैं आपको बताता हूँ, जैसे हमारे मनसे के भाई साहब ने कहा शौचालय हम साफ करते हैं आके, जैसे मैडम बारिश आती है, बारिश में मेंढक आते हैं ना, टैर करते, वैसे भी इलेक्शन आई है, इसलिए उन लोग अभी 1 महीना उनका प्रोग्राम चालू हो गया बेड़क के ऐसा संडास साफ करके लोगों को दिखाना, पर ये सब लोग देखते नहीं है। भले हमारे नगर सेवक तो डोर टू डोर फिरते, लेकिन यहाँ का गट्टा प्रमुख और शिवसैनिक दिन रात 24 घंटा 24 महीना काम करता है। ऐसे ही नगर सेवक चुन के आया नहीं जाता है। अभी देखेंगे 5 साल के बाद वापस आप आ जाइए इधर, एक भी आपको यहाँ का बंदा नहीं दिखेगा, ये मन से रहने दो, कांग्रेस रहने दो या राष्ट्रवादी रहने दो, सिर्फ शिवसेना 24 घंटा 12 महीने आपको यहाँ पर दिखेंगे, और कोई पार्टी के लोग। बिल्कुल, जिस तरीके से इनका कहना है कि शिवसेना जो है 12 महीने और 24 घंटे काम करता है। ये 1.5 महीना बाकी है, इनको जितने नारियल तोड़ने दो, इसके बाद ये जनता घाटले की दिखाएगी कि चुन के किसको देना है, ये जनता दिखाएगी। और ये साहब जी बिल्कुल, क्या कहेंगे? मुझे एक ही बात कहना है,
देखो ये बोल रहे 12 महीने हम संडा साफ कर रहे हैं, तो वो साफ करते हम लोग को साफ करने की जरूरत क्या है? सबसे बड़ी वही बात है, जो काम उनको नहीं कर पा रहे। एक मुझे दिखाओ सैनिक, जो शिव सैनिक है, मैं मार्केट के अंदर रहता हूँ, जो मार्केट की संडास कितनी गंदी थी, हमारे पूरे सैनिक महिला और पुरुष ने दिन रात लगा के वहाँ पे संडास साफ किया। आप देखेंगे, अभी देखेंगे तो पता चलेगा पूरी इतनी गंदगी पूरी घाटले 153 की। ये बोल रहे हैं ये संडास पूरा 12 महीने साफ कर रहे हैं, ये बोल रहे दिखेगी नहीं। 12 महीने साफ करते हम लोग की साफ करेंगे मैडम, जरूरत क्या है? जी बिल्कुल है, जिस तरीके से आप देख सकते हैं काफी गर्मा गर्मी जो है इस इलाके में बढ़ चुकी है। लोग आरोप और प्रति आरोप का दौर भी शुरू हो चुका है। अब इलेक्शन है तो लोग दौर पे आएंगे ही, एक दूसरे से मिलेंगे ही और अपनी बातों को दूसरे के सामने रखने की कोशिश करेंगे। रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद फौरन हाजिर होंगे। या पक्षाच्या लोकांनी एक विचार केला का की आम्ही शौचालय का धुतो, आम्हाला दुसरी कामं नाही आहेत का? कारण इथे ती कामं होत नाहीये, लोक आमच्यापर्यंत तक्रार घेऊन येत आहेत। सर्रास लोक आमच्या पक्षाकडे तक्रार घेऊन येतात की आम्हाला असा असा त्रास आहे, तक्रार घेऊन आल्याशिवाय आम्ही कामं करतच नाहीये। आवाज आपकी। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। घाटला विलेज में हम मौजूद हैं। हम जानेंगे कि आखिरकार इस इलाके में कितना डेवलपमेंट हुआ है। जिस तरीके से यहाँ पे आप देख रहे हैं लोग एक के ऊपर एक आरोप प्रति आरोप कर रहे हैं, लेकिन क्या वाकई में इस इलाके का डेवलपमेंट हुआ है? जिस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं बड़ी संख्या में लोग हैं, सभी पार्टियों से जुड़े हुए लोग हैं। आखिरकार एक दूसरे के ऊपर आरोप तो करेंगे ही, लेकिन क्या वाकई में जिस तरीके से यहाँ के लोग जो हैं वो रह रहे हैं, वाकई में उनके इलाके का डेवलपमेंट हुआ है, उनका डेवलपमेंट हुआ है? जिस तरीके से रोटी कपड़ा और मकान हर इंसान की ज़रूरत है, क्या वो इस मुंबई जैसे शहर में पूरा हो रहा है? जिस तरीके से इलेक्शन आने वाला है तो लोग एक दूसरे से मिलेंगे, उनके घर जाएंगे, कई वादे करेंगे। क्या वाकई में जिस तरीके से इससे पहले जो वादे किए गए थे वो वादे पूरे हुए हैं? आपसे जानेंगे क्या डेवलपमेंट आप लोगों ने अपने इलाके में किया है। ये पूरे 147 वार्ड में आप जाके कैमरा दिखाइए, हम बोलते वो सुनो मत। 3 गार्डन का काम हमने अभी पूरा कंप्लीट किया है। आप सामने कैमरा घुमा के दिखाइए, विजय दुर्गा यंग लड़कों के लिए जिम का सुविधा, नीचे कम्युनिटी सेंटर के हिसाब से लोगों के लिए, जिसके मतलब जो गरीब है उनके लोगों को एंगेजमेंट हो या बर्थडे पार्टीज हो, उस चीज़ तरीके से वहाँ सामने किया है। इनके गांव ये अभी हमारे भाई साहब है आगरी समाज हॉल म्हणजे ट्रस्ट है आगरी में, इधर ही रहते घाटले में, इनको पूछिए कांग्रेस वाले लोग को, इतना बड़ा आगरी समाज हॉल बांधा है लादीकरण के। आज हमारे आमदार और खासदार 2 साल हुए, 2 साल में आमदार के फंड से, खासदार के फंड से इतना काम शौचालय, जैसे बोले 3 महीना जो आप भाई साहब ने बताया कि 3 महीना जो शौचालय का काम बनता वो सेफ्टी टैंक की वजह से बनता, उनको पता नहीं होगा। वहाँ के लोगों से मिलके हमने उन्हें समझाया कि वहाँ पे सेफ्टी टैंक नहीं, जैसा ये बॉटल, ये बियर बॉटल, ये सब जो लोग डालते हैं उनके वजह से जो टैंक में फंसता है ना, इसीलिए वो सेफ्टी टैंक की वजह से काम बंद है। वो एग्री है कि काम हो रहा है, लेकिन उनका आरोप क्या है आप ध्यान से सुनिए। उनका आरोप सलिया सीमेंट, आपके हिसाब से आपको भी पता होगा ये सब काम विजिलेंस डिपार्टमेंट देखता है। जी बिल्कुल, आपसे जानेंगे सर कितने साल से आप इस इलाके में रह रहे हैं? 20-25 वर्ष हो गए। क्या क्या आपने अब तक डेवलपमेंट इस इलाके का देखा है आपने? अभी ये हीरा की भाई डेवलपमेंट छोड़ दो, अभी 25 साल बीजेपी शिवसेना महानगर पालिका में काम कर रहे, इतना अच्छा काम कर रहे कि बीजेपी और शिवसेना करोड़ों रुपए के एक साथ में एक के ऊपर एक आरोप कर रहे। इसका मतलब कितना काम हो रहे ये मालूम पड़ता है दुनिया को, और ये मालूम होएगा ये इलेक्शन में। सबने पता किया है कि ये लोग क्या कर रहे हैं, मालूम हो गया करोड़ों रुपए का भ्रष्टाचार किया है लोगों ने। ह्या वार्डमध्ये आता संडास तोडून 4-4, 5-5 महिने झाले, 5-5 महिने झाले। मुक्तीनगरमधून संडासला इकडे माणसं येतात, 1-1 तास संडासला इथं उभं राहावं लागतं। कुठे येतात तुम्ही आता संडासची कामं? विलक्षण आले म्हणून संडासची कामं करता का तुम्ही? हे दाखवण्यासाठी, जनतेला दाखवण्यासाठी कामं करता का तुम्ही? काय तुमच्याकडे आहे? नुसतं दाखवायचं, नारळ फोडायचं आणि करायचं। जी बिल्कुल, जिस तरीके से अगर हम बात करें लोगों को शौचालय, सड़क और यहाँ पर ही उलझा कर रखा जाता है, क्या आखिरकार इंसान का डेवलपमेंट वहीं पे होता है? जिस तरीके से अगर हम लोगों की अगर जॉब की बात करें, युवाओं को बढ़ाने की अगर हम बात करें, उस सारी चीज़ों पर कोई ध्यान नहीं देता है। आपसे जानेंगे जिस तरीके यूथ की अगर हम प्रगति की बात करें उस तरफ कोई ध्यान नहीं देता, जिस तरीके शौचालय, सड़क और यहाँ पर ही हम उलझ कर रह जा रहे हैं। अगर आप युवक की बात करें तो यहाँ के एमपी है अभी जो शिवसेना के है, यहाँ के एमएलए शिवसेना के है, उनकी सरकार है, उन्होंने युवक के बारे में ध्यान देना चाहिए, युवक के रहने वाले डेवलपमेंट देखने चाहिए। हमारे भाई साहब ने बताया कि शिवसेना हमेशा लोगों के साथ में रहती है, हम मानते हैं शिवसेना रहती है, लेकिन उस तरह कांग्रेस भी साथ में रहती है। यहाँ का आमदार कांग्रेस का था, यहाँ का खासदार कांग्रेस का था, उन्होंने इस विभाग की डेवलपमेंट की है, तो कांग्रेस के लोग यहाँ पे नहीं थे क्या?
जी बिल्कुल, आपसे जानेंगे जिस तरीके से हम शौचालय और यहाँ वहाँ की बातों में ही उलझ कर जाते हैं। अगर हम देश की अगर बात करें, हम अगर यहाँ मुंबई शहर की बात करें, अपने इलाके की बात करें, उसके डेवलपमेंट की बात कोई नहीं करता। युवा के बारे में सभी जगह हम लोग जो कैंप लगवाते हैं शिवसेना की वजह से, तो वहाँ पे युवा लोग आते हैं, बेरोजगार मेलावा लगाते हैं और वहाँ से युवा के लिए ओपन जिम हम लोगों ने निकाली है। और जहाँ से हम लोग कैंप लगवाते हैं, कंपनियाँ ऑर्गेनाइज करके शिवसेना के वजह तरफ से उन लोग को हम लोग जॉब भी दे देते हैं हर जगह से। और बच्चे लोग जो पढ़ा लिखे नहीं है उनके लिए जो भी कोर्स के बारे में अभी शिवसेना प्रतिष्ठान से हम लोगों ने कैंप रखवाया था। वहाँ से भी कंपनियों से, हर मुंबई से जितने टॉप लेवल की कंपनियां हैं उनको बुला के हम लोगों ने युवा मेलावा भी करके उन्होंने जॉब दिया है बहुत लोगों के लिए। जी बिल्कुल, लोगों के डेवलपमेंट का भी ध्यान दे रहे हैं। आपसे जानेंगे, अगर हम यूथ की बात करें, आप भी एक यूथ हैं, यूथ के प्रोग्रेस की बात कोई नहीं करता, लेकिन हम यहाँ पर सड़क, नाले और जिस तरीके से शौचालय, इसी तरीके की पानी, इसी में उलझे रह जाते हैं। लेकिन डेवलपमेंट क्या यही है हमारे इलाके का? नहीं, सबसे बड़ी बात क्या है, जहाँ पे यूथ की बात कर रहे हैं, यहाँ पे जितना सूचित बेरोजगार के लिए रोजगार निर्मित करनी चाहिए। जैसे मन से मेला वो ले रही है, कंटिन्यू बीच बीच में एक 2 महीने के बाद मेला वो ले रही है। सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट जो आपने अच्छी बात की कि जब से आप रास्ता, पानी या अपनी घरगुती समस्या के बारे में बात करें, लेकिन यूथ के बारे में ज़्यादा बात नहीं हो रही। बात होनी ज़रूरी है। जितना कामगार मेला हुआ, जितना रोजगार मेला हम लोग ने लगाया, उतना सेने ने और किसी पक्ष ने नहीं लगाया। और हम लोग कंटिन्यू उस चीज़ के बारे में लोगों के लिए हम लोग कंटिन्यू वही सेवा करने की कोशिश करते हैं। जब भाई साहब ने ये बात की, सबसे बड़ी बात करें, जब सेफ्टी टैंक की जब तो उन्होंने बात की कि सेफ्टी टैंक हम लोग ने किया, जब उनका प्लान, जब पहले प्लान बनाते हैं, कॉन्ट्रैक्टर को काम देते हैं, कॉन्ट्रैक्टर को काम दे दिया, लेकिन सेफ्टी टैंक उसमें था प्लान में, लेकिन सेफ्टी टैंक क्यों नहीं बना पाए? कस्टमर अपना उन्होंने कंप्लेंट किया, पब्लिक ने कंप्लेंट किया, उसके बाद वो काम रोका गया। इन्होंने पता नहीं कि वो काम रोका गया, उसके वजह से वो विदाउट सेफ्टी टैंक के वो काम चालू हुआ था। चाहिए तो आप देख सकते हैं खारदेव नगर के अंदर। जी बिल्कुल, क्या कहेंगे आप यूथ की अगर हम बात करें, यहाँ पे डेवलपमेंट, किस तरीके का डेवलपमेंट अगर होना चाहिए हर एक इंसान की? यूथ के बारे में कहा जाए तो घाटला में बहुत सारे लड़के, मेरे को कहने में बहुत दुख हो रहा है कि ज़्यादा दारू पीते हैं, चर्सी है। उसके लिए मैंने खुद मेरे कुछ बहनों को लेके, जब रक्षाबंधन थी तो जो बियर शॉपी वाले हैं और जो पुलिस अधिकारी है उनको जाके राखी बांधी थी और वो अधिकारियों से बुलवा के लिया था। और वो जो बियर वाले हैं कि लोग बाहर आके खड़े लड़के लोग हैं किधर भी दारू पीते हैं। तो मैं सभी पार्टी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि ऐसे काम के लिए, क्योंकि अगर यंग लोग ये व्यसन के अधीन हो जाएंगे तो पूरा देश बर्बाद हो जाएगा। और घाटला उस कतार पे है, क्योंकि अभी सब जन अपने अपने पार्टी का जो बात कर रहे हैं, लेकिन ये एक सबसे बड़ी समस्या है कि सब चर्सी, ज़्यादा से ज़्यादा इधर से चर्सी, गांजे, यंग लड़के लोग उसमें घुसे हुए। जी बिल्कुल, आपसे जानेंगे जिस तरीके से अगर डेवलपमेंट की अगर हम बात करें तो क्या वाकई में आप समझ रहे हैं कि देश का या हम यहाँ के अगर इस इलाके का बात करो डेवलप हो रहा है? इथला एरिया डेव्हलप होत नाही आहे। मला बाकीचं काहीच म्हणायचं नाही। सगळ्यात महत्त्वाचं, सगळेजण सांगतात की आमचा आमदार आहे, खासदार आहे, नगरसेवक आहे, पण मनसे ह्या वॉर्डमध्ये एकच असा पक्ष आहे की आमच्याकडे कोणताही पदाधिकारी नसताना आम्ही लोकांची कामं अगदी मोफत करून देतोय। रोजगार मेळावा असो, शौचालय असो, कोणतेही इतर कामं असो, आणि त्यात हसण्यासारखी गोष्ट काहीच नाही आहे। हौशी नाही का आम्ही, एक मिनिट, या पक्षाच्या लोकांनी हा विचार केलाय का? एक मिनिट बोलू द्या। या पक्षाच्या लोकांनी एक विचार केला का की आम्ही शौचालय का धुतो, आम्हाला दुसरी कामं नाही आहेत का? कारण इथे ती कामं होत नाहीये। लोक आमच्यापर्यंत तक्रार घेऊन येत आहेत, सर्रास लोक आमच्या पक्षाकडे तक्रार घेऊन येतात की आम्हाला असा त्रास आहे। तक्रार घेऊन आल्याशिवाय आम्ही कामं करतच नाहीये। प्रत्येक माणूस, प्रत्येक नागरिक आमच्याकडे येतो। जी बिल्कुल, जिस तरीके से क्या कहना मॅडम, एक 22 वर्षाचा मुलगा मलेरिया डेंग्यूने मेला। मला सांगा, नगरसेवकाचं जर एवढं चांगलं काम असतं तर 22 वर्षाचा मुलगा मेला असता का? तो जे सगळे पेपर आहेत माझ्याकडे आज। नगरसेवक बोलतात की आम्ही संडास साफ करतो, हे करतो, ते करतो। दाखवा कुठलं संडास साफ केलं? फक्त तात्पुरती एक महानगरपालिकेला 40,000 पगार हे कामगार घेतात, फक्त सकाळी येणं, हजेरी लावणार, 10 मिनिटं कामगार पशार। शौचालय एवढी अवस्था आहे, तुम्ही फिरा माझ्यावर, तुम्ही पूर्ण फिरा, मी तुम्हाला घेऊन। क्या कहेंगे? इथे शिवसेनेचं 30 वर्ष शिवसेना काम करते। 25 वर्षाचं घाटला कसा होता आणि आताचा घाटला कसा आहे हे आपल्या सर्वांना माहिती आहे। मनसेवाल्यांना माहिती आहे, राष्ट्रवादीला माहिती आहे, काँग्रेसवाल्यांना माहिती आहे।
25 वर्षापूर्वीचा घाटला कसा होता, आताचा घाटला कसा आहे. आणि आता आम्ही प्रत्येक वेळेला सांगणार आम्ही शौचालय साफ करतो. 5 वर्षांनी यांची दुकानं उघडतात आणि 5 वर्षानंतर इलेक्शन संपलं की यांची दुकानं बंद होतात. तसं आमचं नसतं. आमचं दुकान जी बिल्कुल, क्या कहेंगे? आमची कामं, आमची शाखा वर्षाच्या 12 महिन्याचे 30 दिवस चालू असते. आणि आम्ही आता गटारा आणि लादीकरण काम करणार नाही. आम्ही आता एसआरएच्या 3 बिल्डिंग आमच्या झालेल्या आहेत. एसआरएचं काम चालू आहे आमचं. त्याच्यामुळे लाठी गटार हे आता बुजून झालं. जी बिल्कुल, क्या कहेंगे? क्या कहेंगे? एक सार्वजनिक शौचालय आहे, खूप दिवसापासून तुटलेला आहे. महिला वेळोवेळी सगळ्या पक्षाकडे जात होत्या, कुणी येत नाही, फक्त एकमेकाच्या विरोधात तक्रारी करतात. पण आम्ही सर्व मिळून नगरसेवकाकडे आलो. आता त्या बाथरूमचं काम चालू केलं आहे. पण ज्यावेळेस आम्ही नगरसेवकाला प्रश्न मांडतो त्यावेळेस कामं होतात, पण असं नगरसेवकाला एकंदरीत माहिती होत नाही की कुठं काय चाललं आहे ती. आणि तिथं इथं जी एरियात आहे सगळ्या पक्षांनी एकच पाहिलं पाहिजे की कुठल्या महिलेला काय त्रास होतोय. जी बिल्कुल, जिस तरीके से अगर एरिया की अगर हम बात करें तो किस तरीके से डेवलपमेंट यहाँ पर हो रहा है, क्या वाकई में आप लोगों के यहाँ पर सारी सुविधाएं हैं? हाँ, नगर सेवक अच्छी तरह से काम कर रहे हैं. अभी गली गली में उनका काम चालू है. सब लादी का, कोबा का सब काम चालू है. कोई भी कंप्लेंट आते हैं तो और सब लग जा. जी बिल्कुल, क्या कहेंगी आप? मॅडम, इथं आता सगळेजण एवढे गोंधळ करतात आणि सांगतात की आमचा पक्ष काम करतो. सगळ्यांच्या पक्षांनी कामं केलेली असती ना तर ही परिस्थिती इथे दिसली नसते मेन मुळात. जी बिल्कुल, क्या कहेंगी आप? एसआरएचा प्रॉब्लेम बोल रहे ना वो, तर एसआरएचं डेव्हलपमेंट करतात ना. मी लेटर स्वतः आनंद पाटणकरकडे घेऊन गेले होते. त्यांना म्हटलं मला हे न्याय पाहिजे, कारण तुम्ही जर लिहून दिलात तर डेव्हलपमेंट होणार ना. मी माझे तिथं मला फसवलं एसआरएमध्ये. मला हाकलून दिलेला आहे तिथून ऑफिसमधून आनंद पाटणकरनी. क्या कहेंगे आप? ऐका यूथचा आता मला सांगा, इथे मागावसारखे एरिया भरपूर आहे. महानगरपालिका आमची एक वसाहत. नगरसेवकने किती वेळा पेटी केस बद्दल हाऊसमध्ये प्रश्न विचारला. यूथची जर गोष्ट पकडली, 3री पिढी आहे यूथची. महानगरपालिकेचे वसाहत आहे, वसाहत. तिसरा कामगार आहे, त्याने किती वेळा हाऊसमध्ये प्रश्न विचारला पीटीकेसबद्दल. आणि जे पीटीकेच्या गेल्या वेळेला एक मिनिट पहिला गेल्या वेळेला महानगरपालिकेच्या जीवावर नगरसेवक निवडून आले. दरवेळेला फक्त त्यांना त्याचा चॉकलेट की आम्ही ओनरशिप करून देऊ. आम्ही किती वेळा ओनरशिप करून दिला. क्या कहेंगे आप? क्या कहेंगे? महानगरपालिकेचा जो विषय आहे इस्टेटचा, तो इस्टेटला स्टँडिंगमध्ये महापौरांशी मिटिंग झालेली आहे, स्टँडिंग कमिटीशी मिटिंग झालेली आहे. त्यांच्या कमिटी जिथे भाडं तत्वावरती जी राहतात तिथले म्हणजे जे महानगरपालिका त्यांचा विषय क्लिअर करायचा आहे, त्यासाठी तो राहिलेला आहे. आणि दुसरी राहिलेली गोष्ट राहिली डेव्हलपमेंटची. डेव्हलपमेंट पूर्ण NB पाटील मार्ग ते अमर टॉकीज हा रोड शॉर्ट आहे. तर दोन्ही बाजूला गटार नसल्यामुळे पूर्ण पावसाचं पाणी घाटलं येतं. त्यामुळे ते होऊ नये म्हणून हा नवीन NB पाटील मार्ग ते केळकरवाडी डेव्हलपमेंटच्या रोडचं काम चालू आहे. आणि दोन्ही बाजूला गटार, कारण दोन्ही बाजूला गटार नसल्यामुळे पूर्ण NB पाटीलच्या पूर्ण घाटला गाव ते संभाजीनगरपासून पूर्ण पाणी जातं. त्यामुळे विभागाची लोकांना त्रास होतो. त्यामुळे डेव्हलपमेंट योजना ते पूर्ण गटाराचं काम चालू आहे. दुसरी गोष्ट युवकांच्या याच्याप्रमाणे हे जे मैदान आहे, हे मैदान जे आहे ते हे मैदान राखीव नाही आहे. हे झोपडपट्टीच्या ह्याच्यामध्ये येते. पण ह्या मैदानासाठी पण 2017 ते 2034 जो नवीन आराखडा आहे, त्या आराखड्यामध्ये ह्या लोकांनी कोणी पत्रकार दिले काय माहीत नाही. पण याच्यामध्ये आमच्या नगरसेवकांनी, आमदारांनी, खासदारांनी यावेळेच्या 2017 आणि 34च्या आराखड्यामध्ये इथे आमचं मैदानासाठी आरक्षित व्हावं, हे व्हावं म्हणून आम्ही ॲप्लिकेशन देऊन त्याचं ऑब्जेक्शन पण लेटर घेतलेलं आहे. त्याच्या पुढे आमचं कर्नाटक शाळेचं समोरचं जे मैदान आहे ते पण मुलांना खेळायला राहावं आणि त्यासाठी सुविधा लोकांना मिळावा, यासाठी पण आम्ही तिथे पाठपुरावा करून त्याचं 2017 आणि 34च्या आराखड्यात आम्ही ऑब्जेक्शन घेतलेलं आहे. जी बिल्कुल, जिस तरीके से आप देख सकते हैं आरोप और प्रति आरोप तो चल ही रहा है, लेकिन आज के लिए बस इतना ही. कल किसी अन्य इलाकों में अन्य लोगों की समस्याओं के साथ आपके साथ होंगे. मुझे और मेरी टीम को दीजिए इजाज़त. नमस्कार.